गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। बहुत लंबे समय से इस वीडियो का डिमांड आ रहा था और आज फाइनली ये वीडियो मैं ऑन एयर कर रहा हूँ। वीडियो का नाम है टाइप्स ऑफ हॉर्न, मतलब विजल कोड या बेल कोड कितने होते हैं इंडियन रेलवेज के अंदर। आज मैं उसको लेकर चर्चा आपसे करने वाला हूँ, तो चलिए फटाफट से इस वीडियो को शुरू करते हैं। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हमारी लेटेस्ट सारी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। देखिए, इंडियन रेलवेज में टोटल जो है 32 टाइप्स की बेल कोड यानी कि हॉर्न के एक सीक्वेंस बनाया गया है। एक पर्टिकुलर पैटर्न है जिसके अंदर ड्राइवर गार्ड आपस में कम्युनिकेट करते हैं और स्टेशन मास्टर से भी कम्युनिकेट करते हैं। ऐसे टोटल 32 कोड बनाए गए हैं, जिसमें से 16 कोड स्पेसिफिकली बनाए गए हैं मुंबई की लोकल के लिए और बाकी के जो 16 कोड्स हैं वो यहाँ पे बनाए गए हैं अदर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन के लिए। तो हम बात करने वाले हैं आज लॉन्ग डिस्टेंस के अंदर भी कुछ स्पेसिफिक कोड्स की, जो कि आप बहुत ही आराम से देख सकते हैं, क्योंकि ये कोड इतने ज़्यादा टेक्निकल हैं कि आपको डेली लाइफ में कभी ट्रैवल करते हुए मिलेंगे ही नहीं। तो वो जो बहुत नॉर्मल हैं, जो बहुत कॉमन हैं, उनका एग्रीगेट मैं आपको आज यहाँ पे देने वाला हूँ। टोटल 6 कोड्स की हम बात करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से सबसे पहले मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे बहुत बार सुना होगा आपने ट्रिपल हॉन्किंग रूल के बारे में। यहाँ पे जो ड्राइवर है वो जो है 2 लगाता है शॉर्ट हॉर्न, मतलब 2 बार हॉर्न बजाएगा कम टाइम के लिए, कम इंटरवल टाइम के लिए, और 1 बार लॉन्ग हॉर्न। एक बात मैं क्लियर कर देता हूं, जब मैं बोलूंगा शॉर्ट हॉर्न तो इसका मतलब है कि ड्राइवर हॉर्न बजा रहा है एक बहुत ही कम पीरियड के लिए, ठीक है, एक छोटे टाइम के लिए, मे बी 1 सेकेंड। और लॉन्ग हॉर्न्स मीन्स 5-6 सेकंड के लिए लगातार एक बड़ी देर तक वो हॉन्किंग करेगा, ठीक है। तो ये चीज मैं अभी क्लियर कर रहा हूं, क्योंकि हर बार मैं ये नहीं बताऊंगा कि वो लॉन्ग हॉर्न क्या है और शॉर्ट हॉर्न क्या है, ठीक है। तो 2 शॉर्ट हॉर्न एंड 1 लॉन्ग हॉर्न, ये तीनों एक सीक्वेंस में बजा रहा है। इसका मतलब ये है कि किसी ने इमरजेंसी चेन खींच दी है ट्रेन के अंदर और कृपया गार्ड, आरपीएफ वगैरह लोग आगे की प्रोसीडिंग शुरू करें। क्या होती है, कैसे होती है, इसका 3 वीडियो बना के मैंने अच्छे से पोस्टमार्टम करा हुआ है। तो आप जरा एक वीडियो का मैं लिंक दे देता हूँ, फर्स्ट वाली का, उसको आप जाके आराम से देख सकते हैं और आपको बड़े आराम से समझ में आ जाएगा कि चेन पुल क्या होती है, कैसे तरह से भी सारा काम होता है वगैरह वगैरह, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ फटाफट से। मैंने अभी आपको बताया कि 2 शॉर्ट एंड 1 लॉन्ग हॉर्न। अब थोड़ा सा समझाने के लिए मैं इन चीजों को शफल करूंगा बहुत ज्यादा। तो अब आप इस सिचुएशन को रिवर्स कर दो। 2 लॉन्ग एंड 1 शॉर्ट हॉर्न, ठीक है, 2 बड़े और 1 छोटा। ये बजाया जाता है ट्रैक चेंज के लिए, मतलब कि जब ट्रेन लूप लाइन से मेन लाइन पे जा रही है या किसी भी सिचुएशन में जब वो ट्रैक चेंज कर रही है फर्स्ट टाइम, तो वो ड्राइवर इस हॉर्न को बजाएगा। आपने देखा है कि डिपार्चर जब लेती है उसके थोड़ी देर बाद एक हॉर्न बजता है, तो वो जो सीक्वेंस आता है 2 बड़े 1 छोटे का, वो यही वाला होता है। अब इसके बाद आता है एक कॉन्टिन्यूअस हॉर्न, मतलब लगातार वो बेल बजाया जा रहा है, रुकी नहीं डाओ, ठीक है। वो होता है कि जब कोई ट्रेन किसी स्टेशन को स्किप कर रही होती है, तो प्लेटफॉर्म पे जो लोग खड़े होते हैं उनको हमें ये बताना होता है कि भाई प्लीज थोड़ा सा अटेंशन में आ जाओ, एक फास्ट ट्रेन गुजर रही है। उनके लिए यहाँ पे एक कॉन्टिन्यूअस हॉर्न बजाया जाता है और जब तक ट्रेन प्लेटफॉर्म में एंटर होने से लेकर के उसको छोड़ने तक वो ड्राइवर जो है कंप्लीट हॉन्किंग करते हुए आगे बढ़ता है। हम सफर, क्या बात है। तो इसके बाद मैं नेक्स्ट हॉर्न की ओर बढ़ता हूं, वो है 4 छोटे हॉर्न बजाना, मतलब 4 स्मॉल हॉर्न्स। तो 4 स्मॉल हॉर्न्स का यहाँ पे मतलब है कि जो ड्राइवर है वो गार्ड को ये बताता है कि ट्रेन के अंदर या इंजन के अंदर कोई टेक्निकल इशू आ गया है और इस टेक्निकल इशू के कारण ट्रेन अब आगे नहीं चल सकती, कृपया आगे की प्रोसीडिंग शुरू करें। आगे की प्रोसीडिंग्स बोले तो जो गार्ड है वो नेक्स्ट स्टेशन, जो भी स्टेशन है उसके स्टेशन मास्टर को अप्रोच करेगा और वहां से एक रिलीफ इंजन बुलवाएगा जो कि ट्रेन को आगे लेके जा सके। बात करते हैं इसके बाद नेक्स्ट कोड की। तो यहाँ पे 3 शॉर्ट हॉर्न्स का मतलब है कि जो लोको पायलट है उसने पूरे इंजन के ऊपर अपना कंट्रोल खो दिया है, जो इंजन है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो गया है और वो गार्ड से डिमांड करता है कि आप कृपया इमरजेंसी ब्रेक अप्लाई करें। मतलब बेसिकली उसकी जो वैक्यूम, जो उसके वैक्यूम एयर है, उसके बाद जो कंट्रोल होता है ब्रेक का, उसको वो दबाए और सो दैट कि ट्रेन रुक सके, ठीक है। इसके बाद आता है 2 शॉर्ट हॉर्न्स, मतलब लास्ट के सिर्फ 2 छोटे हॉर्न वो बजा रहा है। तो यहाँ पे 2 छोटे हॉर्न बजाने का मतलब है कि जो लोको पायलट है वो गार्ड से कहता है कि क्या हमें चलने की अनुमति है। आप लोगों ने देखा होगा कि जब ट्रेन डिपार्चर लेती है तो गार्ड ग्रीन कलर का फ्लैग वेव करता है
उसके बाद ही ट्रेन चलती है। तो समटाइम्स होता क्या है कि जो गार्ड है वो टाइम पे फ्लैग वेव करना भूल जाता है, क्योंकि लोको पायलट को तो पता है ना एक्चुअली डिपार्चर कितने बजे लेना, बट फॉर्मेलिटीज नाम की भी कोई चीज होती है, उसको भी हमें फॉलो करना होता है। तो वो कितनी बार एक विजल कोड के थ्रू भी उसको कहता है कि यार कृपया फ्लैग दिखा दो तो सेट हम चल सके। ठीक है, तो बस ये सारी बातें हैं जो मुझे आज की वीडियो में आप लोगों से बतानी थी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ना वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना इस वीडियो को, शेयर करना दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। शुभम कुमार साइनिंग ऑफ टुडे। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे।